हाँ भाइयों, देखिए सऊदी आने के लिए फायर टेक्नीशियन वगैरह आप आ रहे हैं तो सबसे पहले ध्यान देना है कि फायर का नॉलेज थोड़ा सा होना चाहिए। अगर आप इंडिया से पास करके आ गए यहाँ पे तो कोई दिक्कत नहीं है, बस यहाँ आ गए कोई दिक्कत नहीं है। तो बस सबसे पहले ज़रूरत है यहाँ पे आने के बाद, मान लीजिए किसी हॉस्पिटल में ड्यूटी कर रहे हैं, जैसे मैं हॉस्पिटल में ड्यूटी कर रहा हूँ, तो आपको सबसे पहले जो लोकेशन पर फायर आया है पैनल चेक करना है, उसके बाद से जाना है वहाँ पर जाके सबसे पहले आपको साइलेंट करना है, उसके बाद से चेक करना है, एरिया चेक करना है। आपको एक पेपर मिलेगा, उसमें सारे एरिया का मेंशन